I feel humbled and honored to be here today to share the stage with some extraordinary people. And I'm so grateful that I got this opportunity at such a young age. मुझे लगता है मैं इतना यंग हूँ आज की इस शाम के लिए कि मेरे टेड टॉक का टाइटल होना चाहिए छोटा मुंह बड़ी बात. But before I deep dive into my suffer, I must clarify that I will be totally conforming to the stereotype of actors only talking about themselves by talking about myself. I mean, I give myself permission to be absolutely narcissistic on this stage tonight because वैसे ही घर पे यार दोस्त इतनी खिंचाई करते हैं तो मैंने सोचा लखनऊ आए तो थोड़ी भौकाली दिखा देते यार, क्या कहते हो? But frankly, it's a beautiful feeling to be an actor. Because unlike other forms of art, I am my own art. My body is my sculpture, my voice is my music, my dialogues are my poetry, and my face is my painting. I am my own art, I live my art. And so in order to tell you about my art, I need to tell you my story. I'm 25 years old. I belong to a Gujarati middle class family. Aur simple dream hai. Bade parde par aana hai aur dilon mein chhana hai. I was a very filmy kid. I used to live in my own imagination. Matlab mujhe real life mein background music sunai deta tha. Jab main pyar mein girta tha to life slow motion mein ho jati thi. Aisa lag raha hai hawaein chal rahi hai. गिटार बज रहे हैं. I literally felt that. I spent hours in front of the mirror, practicing my dialogues, dance moves, perfecting imitations of actors, family members, teachers, friends, and I would actually fight with invisible villain in the air. मैं एक डेमो देता हूँ आपको. अब दोस्तों को लगता था मैं पागल हो गया हूँ. आजू बाजू के नेबर्स थे उनको भी लगता था. थैंकफुली मेरे पेरेंट्स को ऐसा नहीं लगता था. उन्होंने मेरे इस फिल्मी कीड़े को पहचाना और बहुत ही प्यार से उस कीड़े को पाला पोसा. तब जाके आई स्टार्टेड वर्किंग एज अ प्रोफेशनल एक्टर एट द एज ऑफ 9. पापा ने बहुत डील दी मुझे और मम्मी ने उतना ही लपेटा और तब जाके मेरी पतंग कुछ ठीक ठाक उड़ी है. You know, I, as a kid, had a lot of fascinations because मुझे अपने आप पर पूरा भरोसा था. I believed in my heart that I could achieve anything I wanted. तो बहुत ही यंग एज में मैंने ये मान लिया था कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ. अब ये आइडिया बहुत फैसिनेटिंग था क्योंकि अगर मैं कुछ भी कर सकता हूँ तो मैं सब कुछ करना चाहता था. हर हफ्ते एक नया ड्रीम था मेरे अंदर. That's when I realized that movies had a great impact on me, and more so the characters. I felt that all these characters of the movies, they stayed with me for weeks. For example, jab maine DDLJ dekhi, I would live, walk and talk like Raj. Bade bade TED talks pe aisi badi badi baatein hoti rehti hai, you know. I literally lived in his life. I would walk and talk like him, and I wouldn't respond to my parents even if they called me Prit. I would only respond to them and react to them if they called me Raj. Now this behavior was not particularly appreciated by my mom, because jaise DDLJ dekhne ke baad main Raj jaisa ban jata tha, fir uske kuch dino baad maine dekhi thi First Blood. To meri mom ke kafi belen bartan toot gaye the. तो उनको बहुत गुस्सा आता था कि यार मैं गन वन लेके पकड़ के खड़ा हो जाता था, गोलियां उड़ाता था, फर्नीचर तोड़ता था, टीवी तोड़ दिया था मैंने. तो अब ये एक सब कॉस्ट थी मेरे ड्रीम्स की. अब मिडिल क्लास फैमिली की एक प्रॉब्लम होती है छोटी सी, एक्चुअली बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है. यू नो वी आर स्केर्ड ऑफ टेकिंग अनयूजुअल करियर पाथ्स एंड टेकिंग रिस्क बिकॉज ऑफ अ वॉलेटाइल फाइनेंशियल कंडीशन एट होम दैट इन्फ्यूजेस डाउट्स एंड फियर इन अस. और इसलिए मेरे फैमिली वाले भी मुझसे बहुत परेशान होते थे. उनको मेरी चिंता होती थी कि यार ये एक्टर बनने वाला है, पढ़ाई वढ़ाई में तो ध्यान होगा नहीं, हाथ से निकल जाएगा लड़का,
पता नहीं लाइफ में क्या करेगा, बट टू माय एंड एवरीबॉडी सरप्राइज आई वाज प्रीटी डिसेंट एट माय एकेडमिक्स टू. आई वाज रियली गुड एट माय स्टडीज. स्कूल कॉलेज मैंने एक भी इवेंट नहीं छोड़ा. जहां पर भी मुझे स्टेज मिला, माइक मिला और ऑडियंस मिली, मैं फैलता था रायते की तरह. मैंने कहा कुछ नहीं छोड़ना है. और कॉलेज में आने के बाद मुझे रियलाइज हो गया था कि देखो, अगर लड़कियों को इंप्रेस करना है तो म्यूजिक और डांस तो आना पड़ेगा. तो डांस भी ट्राई कर लिया, गाना भी गा लिया, सब कुछ कर लिया. बेसिकली बहुत पहले से मैंने बॉलीवुड का सुपरस्टार बनने की प्रेपरेशन शुरू कर दी थी. सो आई वॉक्ड आउट ऑफ कॉलेज विथ अ लॉट ऑफ लव एंड एडमिरेशन एंड विथ माई BMM डिग्री. एंड आई रियली एंजॉय डूइंग वॉट आई एम डूइंग. इट जस्ट कम्स नेचुरली टू मी. Everything feels like magic when I'm on stage or in front of the camera. अब मैं किसी acting school में पढ़ने नहीं गया था. मैंने जो कुछ भी सीखा वो auditions के जरिए सीखा. I have given more than 3,000 auditions in the past 15 years. And these auditions have taught me acting, patience and rejection. बहुत जल्दी मुझे ये तीनों का concept समझ में आ गया था. तो अब जब भी मुझे कोई reject करता ना, मुझे ज़्यादा बुरा नहीं लगता है. हमारे बॉम्बे में बहुत ऑटो वाले, टैक्सी वाले रिजेक्ट करते हैं, जैसे ही रोको मना करते हैं, मानते ही नहीं है. बट यू नो ऑल दीज एक्सपीरियंसेस कम इन हैंड एंड देन यू ट्रीट लाइफ कैजुअली. बिकॉज लाइफ में सीरियस होना जरूरी नहीं है, मुझे ऐसा लगता है सिंसियर होना जरूरी है. जब मुझे यहाँ पे टेड टॉक देने के लिए इन्वाइट किया गया था तो आई स्टार्ट थिंकिंग व्हाट आई वॉन्टेड टू से, कि मैं ऐसा क्या बोलूँ जो पहले कभी कहा ना गया हो. आई वॉन्टेड टू से समथिंग यूनिक, समथिंग डिफरेंट टू चेंज थाउजेंड्स ऑफ लाइफ. पर मुझे मालूम ऐसा कुछ होने नहीं वाला था. बिकॉज आई रियलाइज पीपल वॉन्ट टू लिसन टू सक्सेसफुल पीपल एंड फ्रेंकली आई एम अ वर्क इन प्रोग्रेस. ये मैं जानता हूँ कि लोग सुनते सबकी है, करते अपनी है. आप सिर्फ उनको एक सहारा दे सकते, एक मोटिवेशन दे सकते हैं. तो मैं आज अपनी कहानी के थ्रू आपको मोटिवेशन देना चाहता हूँ. मैं चाहता हूँ कि जब मैं ये बात कर रहा हूं तो मैं अपने आप को रिमाइंड करवाना चाहता हूं वही चीज जो हमें लाइफ में पता होती है. बिकॉज इन लाइफ वी नो थिंग्स बट समटाइम्स वी नीड दैट समवन टू रिमाइंड अस अबाउट देम, टू ब्रश अप ऑन देम. सो प्लीज जॉइन मी इन दिस जर्नी ऑफ रिमाइंडिंग माई सेल्फ टू वेरी सिंपल आइडियाज अबाउट लाइफ. अच्छा, और टेडएक्स जब मुझे पता चला इज अबाउट आइडियाज अबाउट शेयरिंग. अब आइडियाज दो तरह के होते हैं. एक जो जीनियस इंटेलिजेंट आदमी अपनी इंटेलिजेंस से, क्रिएटिविटी से क्रिएट करता है, और दूसरा वो आइडिया होता है कि एक आदमी फ्री है, घर पे बैठा है और अपने आप आइडिया उसके पास आता है. अब मैं एक्टर हूँ तो जब मैं काम करता हूँ तो 24 घंटे कम पड़ते हैं, लेकिन जब मैं काम नहीं करता हूँ सो लेट्स जस्ट से कि आई हैव अ लॉट ऑफ स्कोप फॉर आइडियाज. तो मैं दिखाता हूँ कुछ आइडियाज अपने. द फर्स्ट आइडिया इज कॉल्ड द एक्ट ऑफ कॉन्फिडेंस. अब 1978 की एक बहुत ही कमाल की फिल्म थी, आप सबने देखी होगी आई एम श्योर, डॉन. देखिए आप सबने, स्टारिंग द लेजेंडरी मिस्टर अमिताभ बच्चन. उसमें एक डायलॉग था, सोनिया सोनिया ये तुम जानती हो कि रिवॉल्वर खाली है, मैं जानता हूं कि रिवॉल्वर खाली है, पर पुलिस नहीं जानती कि रिवॉल्वर खाली है. एंड देन ही सक्सेसफुली एस्केप्स विदाउट एनी बुलेट्स इन द गन. It's not important to be confident, but it's important to look confident. जब मैं स्टेज पे होता हूँ तो कई बार ऐसा होता है कि हम डायलॉग्स भूल जाते हैं, हमें स्क्रिप्ट याद नहीं रह पाती है. तो मैं यही सोचता हूँ कि यार मुझे मेरी स्क्रिप्ट पता है, मेरे को एक्टर को मेरी स्क्रिप्ट पता है, पर ऑडियंस को स्क्रिप्ट नहीं पता है. तो वो टाइम पे हमें इम्प्रोवाइज करना चाहिए. वी नीड टू इम्प्रोवाइज ऑन स्टेज एंड इन लाइफ एंड वी नीड टू बी श्योर अबाउट दैट इम्प्रोवाइजेशन. And even if you're not sure, we need to pretend to be, because people buy confidence. When situation in life will not be in your control, you will have to improvise. तो अगर आप sure लगेंगे उस improvisation के लिए, तो आप उसमें से निकल भी जाएंगे. जैसे most engineering students will experience this during their vivas. होता है कि नहीं ऐसा? कि कभी answer पता नहीं है, लेकिन ठीक है मैं confidently बोल देता हूँ तो शायद teacher मान ले. मेरे साथ तो ये हुआ है BMM में. So basically, when we say that do not judge a book by its cover, all I'm saying is that while you are committed to writing a great book, please also make sure that you are making a great cover too. क्योंकि आप अदर शायद वो cover देख के book खरीद ही ले. Now the second idea for living a fun life is
called Be Realistic and Plan for a Miracle. Now it's an oxymoron. Sense nahi banta hai. But jab main apni life ko dekhta hoon kareeb se aur sochta hoon is bare mein, to waqai mein yahi hai ki hum kehte hain yaar luck jaisi cheez shayad exist nahi karti, matlab factual terms mein exist nahi karti, scientifically koi prove nahi kar sakta ki luck kya hai ya miracle kya hai. Now that I call it a miracle. Simple funda tha life mein ki actor banna hai, देश का सबसे बड़ा सुपरस्टार बनना है, सिंपल लिटिल ड्रीम. एंड देन आई ग्रू अप. बट डोंट वरी, ड्रीम्स हैवंट चेंज्ड. 15 इयर्स ऑफ वर्क एंड डेडिकेशन एंड हार्ड वर्क एंड ड्रीम्स हैवंट चेंज्ड. आई एम स्टिल हियर. बट द थिंग इज दैट आई रीच्ड अ पॉइंट इन माय लाइफ वेयर नोबडी विल मेक अ मूवी विद मी बिकॉज आई एम नॉट अ फेमस गाय, आई एम नॉट दिस बिग एक्टर. Now that's when I realized the true mantra of success. Guys, ye likh lo. To become successful, you had to be successful. Maine kaha boss, iska matlab to matlab kuch matlab banta nahi, hazam nahi ho rahi baat. Matlab successful hone ke liye mujhe successful hona padega. Matlab mujhe बैंक से लोन लेने के लिए मुझे बहुत अमीर आदमी होना पड़ेगा. मैंने कहा तो लोन क्यों लूंगा फिर मैं, अगर मैं पहले से ही सक्सेसफुल हूं तो मुझे सक्सेस क्यों चाहिए, अगर मैं पहले से ही सब कुछ पा सकता हूं तो मैं ये मेहनत ही क्यों कर रहा हूं. इट डिडंट मेक सेंस टू मी. एवरीबडी वॉन्ट्स टू वर्क विद सक्सेसफुल पीपल, तो जो सक्सेसफुल नहीं है अभी उनके साथ कौन काम करेगा. तो मैं निकल पड़ा. मैंने कहा कोई बात नहीं, आज मैं उतना बड़ा आदमी नहीं हूं, मेरे पास टैलेंट है, स्किल्स है, हार्डवर्क है. I'll put in my all. All I need is one chance to prove myself. And I can convince any director. मैं किसी भी director को convince कर सकता हूँ कि मैं बहुत कमाल का entertainer हूँ, बहुत कमाल का आदमी हूँ, मैं picture hit करा सकता हूँ, आप मेरे पे पैसा डाल दो. But that one chance is a matter of chance. What happens is, imagine, I get a call for an audition. Like 100 other boys in the same category. I reach for the audition. And apart from my acting, what matters is, how I'm talking to the guy who's taking my audition. Hello ji, namaste, kaise ho? Haan haan, nahi nahi, aap kaise ho? Aapke ghar pe sab theek hai? The state of my mind, the mood that I'm in on that day, the way he explains me the script, the way I perceive that script. Main jis tarah se use perform karta hoon, main 5 bari perform karta hoon, usme se koi ek take wo bhejta hai, to kya mere baal sahi the? Kya lighting sahi thi? क्या जब वो डायरेक्टर देख रहा होगा क्या उसे फोन कॉल आ जाएगा और वो डिस्टर्ब हो जाएगा? इज देयर फेवरेटिज्म? विल माय वीडियो इवन रीच द डायरेक्टर? एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा. सो लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, योर टैलेंट एंड योर डेडिकेशन एंड योर हार्डवर्क विल ब्रिंग यू टू द डोर्स ऑफ अपॉर्चुनिटी एंड नॉक. बट इट टेक्स अ मिरेकल टू अनलॉक दैट डोर, टू ओपन दैट डोर. कई बार ये होता है कि हम मेहनत बहुत करते हैं और जो हम पाना चाहते हैं, जो हमने इमेजिन किया होता है, वो मिलता नहीं है. और कई बार ऐसा होता है कि हमने कुछ भी नहीं किया होता है और वो आके आराम से वो हमारी गोद में आके बैठ जाता है जो हमें चाहिए. ये होता है कि नहीं लाइफ में? क्या आपकी लाइफ में होता है? दिस इज व्हाट आई हैव एक्सपीरियंस इन माई लाइफ. कोई बात नहीं, मैंने कहा लेट्स वर्क ऑन दिस. इन 2013 आई वॉज इन माई सेकेंड ईयर ऑफ कॉलेज और इंडिया के सबसे बड़े प्रोडक्शन हाउस में मुझे कॉल किया. उन्हें कहा एक बहुत बड़ी पिक्चर में एक छोटा सा रोल है पर आप ऑडिशन के लिए आ जाइए. तो मैं कॉलेज वॉलेज बंक करके सीधा ऑडिशन पे पहुंच गया. आई वेट इन द क्यू फॉर आवर्स एंड देन द असिस्टेंट डायरेक्टर कम्स आउट एंड टेल्स मी ब्रो यार इस पार्ट के लिए ना यार तू यार बहुत गुड लुकिंग है. मैंने कहा यार ये तो बड़ी डिसअपॉइंटमेंट भी है और कॉम्प्लीमेंट भी है. मतलब मैं क्या बोलता? मैंने कुछ नहीं, मैं चुपचाप से अपना बस जो सामान वामान था वो उठा के मैं निकल रहा था. एंड देन ही लुक्ड एट माय पपी आइड फेस एंड ही सेड कि अच्छा एक काम कर यार, तू इतना नाराज वाराज मत हो, एक इंट्रोडक्शन रिकॉर्ड कर ले, चल कॉम्प्लीमेंट्री, चल ऐसे ही. नाउ दैट राइट देयर इज अ मिरेकल. अ मंथ लेटर वन ऑफ द बिगेस्ट कास्टिंग डायरेक्टर इज गोइंग थ्रू दैट फोल्डर ऑफ वीडियोज, रैंडम वीडियोज पता नहीं क्यों, एंड शी लैंड्स ऑन माई वीडियो. शी वॉचिज दैट 2-minute introduction
where I'm explaining my life and she sees potential in me, then she calls me for a test. I go for a test. I nail it. And a week later, I'm holding a 3-film deal with India's biggest production house as a lead actor. Isn't that a dream come true? But guess what? None of those films got made. Imagine this. I had 3 films as a lead actor and none of them got made. Kisi ki galti nahi thi. It was nobody's fault. I was shattered. But I wasn't dejected. Maine kaha nahi, koi baat nahi. Jo production house ke gates ko enter karne ke liye log saalo saal wait karte, main uske andar khada tha. That was a validation for me as an actor ke main kabil hoon. They recognized my talent. I was an 18-year-old boy, you know, in that studio, soaking in all the inspiration. I would get to meet these amazing actors. And all throughout, I just kept telling myself, Prit, beta, tu star to hai, bas logo ko pata nahi abhi tak. That's it. That's the thought in my mind. Then I was looking at one very important aspect of my life. I said, yaar, agar mainstream Hindi mein ghusna hai, to 3 qualities chahiye aur mere paas 3 nahi thi. सबसे पहली ये थी कि मुझे हीरो का दोस्त, हीरो का भाई, हीरोइन का छोटा भाई, ये सब कैरेक्टर्स नहीं करने थे. तो दैट वाज अ फैसिनेटिंग थिंग फॉर अदर पीपल टू हियर. जब मैं ऐसा बोलता था कि यार मैं इंडस्ट्री के बाहर से हूँ और मैं छोटे रोल्स भी नहीं करूँगा, तो मेरी प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग वर्क गॉट लेस. नंबर 2, बहुत ही इंपॉर्टेंट करियर मेकिंग स्किल है जो मुझे नहीं आती है, मस्का मारना. एंड number 3 and one of the most important thing was socializing. Now until last year, old monk would mean Buddha sadhu to me. So I knew that it was not going to be very, very easy and I had to work my way through it. Then in 2016, now I'm a little older, 21 ho gaya hu main, ek mast picture milti hai mere ko, almost finalized for it, hero ka role hai, mast hai picture, story bhi sahi hai, and then again किसी और को मिल जाती है. एंड देन आई एम रिमाइंडेड दैट बेटा बेगर्स कांट बी चूजर्स, जो मिलेगा वो लेना पड़ेगा. सो आई सेड देयर इज नो राइट फिल्म, लेट्स टेक अप दैट कम्स माय वे, लेट्स चूज समथिंग दैट फील्स राइट फॉर नाउ. तो एक अच्छी सी स्क्रिप्ट आई, सारे नए लोग थे, नए डायरेक्टर, नए एक्टर्स, मैं भी नया. मैंने कहा कोई बात नहीं, छोटी सी फिल्म है, बजट छोटा है, बट इट वॉज टू बी प्रोड्यूस्ड बाय अ बिग प्रोडक्शन हाउस. And without any second thoughts, I said yes, because जो लोग involved थे वो बहुत ही प्यारे थे. तो मैंने वो फिल्म करी, 1 साल तक मैंने उस पर मेहनत की, I gave it my all, and a year later, I get to know that my lovely little film is going to release with one of the most awaited film of the year, Gully Boy. अब मैं सोच रहा हूँ यार, मैं नया हीरो हूँ यार, मेरी इतनी प्यारी सी छोटी सी पिक्चर है, वो इतने बड़े जाइंट के साथ रिलीज होगी. एंड एज एक्सपेक्टेड, मुझे अपनी पिक्चर पर पूरा भरोसा था, बट इट डिडंट वर्क, इट वेंट अननोटिस्ड. जिन लोगों ने देखी उन्होंने अप्रिशिएट किया, दे लाइक द एफर्ट, बट इट वॉज नथिंग हाउ आई इमेजिन. 10 साल मैंने वेट किया इस पिक्चर के लिए, और मेरे साथ साथ मेरी फैमिली, मेरे फ्रेंड्स, मेरे वेल विशर्स, सबको ये भरोसा था कि अब पिक्चर आएगी और प्रीत ना फाड़ के निकलेगा पोस्टर और मतलब कुछ कमाल कर देगा. एंड देन इट डिडंट हैपन द वे वी इमेजिन. इट वॉज गुड बट इट वॉज नॉट दैट ग्रेट. एंड एक वीक बाद मैं अपने दोस्त के साथ थिएटर के राउंड्स लेने गया कि शायद अगर कोई देख रहा है पिक्चर, बट द साइट ऑफ एम्प्टी सीट्स वॉज हार्ट ब्रेकिंग. कोई नहीं देख रहा था पिक्चर, शायद बहुत गिने चुने लोग देख चुके थे, और एक हफ्ते बाद अब वो नहीं चली पिक्चर. And I was sitting outside the theater and I was looking at the poster. Ek mera poster tha, Hum Chaar, aur baju mein Gully Boy ka poster tha. And I was sad. But in that moment, a miracle happened. A thought crossed my mind. And that thought was that being a fanboy of Ranveer Singh, one chance is a matter of chance, okay? From being a fanboy of Ranveer Singh, have my poster next to his poster in 3 years, I thought that was mad. अब ये miracle किसी और को नहीं दिखने वाला था,
It was my moment. It was up to me to acknowledge it and accept it. कभी कभी हार को जीत में बदलने के लिए सिर्फ नजरिया बदलना पड़ता है और वो तुरंत आपको आपका जो फेलियर है वो सक्सेस में दिखने लगता है. आई रियली एम प्राउड ऑफ माई फिल्म बिकॉज आई थिंक इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट कि मैं यहां तक पहुंचा हूं. एंड अ वीक लेटर आई हैव टू स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच अगेन. मैं वही ऑडिशंस पे जाता हूं वही लोगों के साथ और मैं फिर से अपनी जर्नी शुरू करता हूं. एंड देन आई गेट एन एड फिल्म लाइक 80 अदर एड फिल्म्स दैट आई हैव डन. एक और एड फिल्म मुझे मिल जाती है बट दिस टाइम समथिंग इज डिफरेंट. सम मिरेकल हैज हैपेंड. It garnered over 25 million hits on YouTube and became one of the biggest India's campaign for that product. Aur wo ad abhi bhi theaters mein chal raha hai. People loved my work in that 30-second ad film. Matlab 30 second mein logon ko pata nahi aisa kya dikh gaya jo pehle kabhi nahi dikha. And I told myself that if I could do that and achieve that in 30 seconds of your time, if you give me 2 hours of your undivided attention, I am unstoppable. तो एक पिक्चर का ऑडिशन आया. मैंने वो ऑडिशन दिया. उनको मेरा टेस्ट अच्छा लगा. उनको मेरा ये एड अच्छा लगा. 30 seconds का एड उनको बहुत कमाल लगा. बोला ये बहुत कमाल एक्टर है. और उन्होंने मुझे चूज कर लिया. चूज करने के बाद डायरेक्टर मुझे बोलता है कि यू नो द रियल रीजन दैट आई चोज यू फॉर दिस कैरेक्टर इज बिकॉज यू हैव अ बिग नोज. एंड लाइफ ने फिर से मेरी तरफ एक मिरेकल फेंका. मुझे हल्का सा टीज किया एंड आई एम ग्लैड अबाउट इट एंड आई एम रियली थैंकफुल फॉर इट कि मेरा इतना बड़ा नाक है कि मैं अपना नाक गर्व से ऊंचा कर सकता हूँ. एंड आई एम जस्ट ग्लैड एंड आई एम मूविंग फॉरवर्ड वन स्टेप एट अ टाइम स्लोली एंड स्टेडिली. सो ऑल इन ऑल व्हेन आई से बी रियलिस्टिक एंड प्लान फॉर अ मिरेकल व्हाट आई मीन इज दैट यू कैन प्लान एज मच एज यू वॉन्ट but you need to be prepared for unplanned things. Expect the unexpected. Life mein bahut twist and turns aane wale aur bhi aur aapki life mein bhi aate honge I'm sure. But please kabhi bhi naraz mat hona life se kyunki jo shayad aaj samajh mein nahi aa raha hai wo aapke kal ka miracle hone wala hai. That's all. Thank you for your time and attention and I will see you at the movies kyunki picture abhi baki hai mere dost.